हेलो तो गाइज यार, स्वागत करता हूँ आप सभी का एक न्यू एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तो गाइज आज अनबॉक्स करने वाले हैं ब्लूटूथ एयरफोन्स का, जो कि मैंने मंगवाया है पेटीएम से। तो गाइज यहाँ पर ऑब्वियसली अगर मैं आपसे बात करूँ तो यहाँ पर ऑफलाइन मार्केट के अंदर हमको 100 रुपीज़ से ऊपर जो है वायर्ड एयरफोन्स देखने को मिलते हैं, जिनकी क्वालिटी ऑन एन एवरेज होती है। बट यहाँ पर हमको 150 रुपये के अंदर ब्लूटूथ एयरफोन्स देखने को मिल रहे हैं। तो इसलिए मैंने इस प्रोडक्ट को पेटीएम से मंगवाया है और साथ में आपसे इस वीडियो में शेयर करता हूँ कि कैसी इसकी क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है और साउंड क्वालिटी कैसी है। फिर इसके बाद आगे हम बात करेंगे। चलो यार, इसको अनबॉक्स करते। सबसे पहले अगर मैं बोलूँ आपसे तो इसके अंदर जो है मैं इसको निकालता हूँ इस पाउच से बाहर। तो यार ये देखो, ये निकला इसके अंदर बॉक्स। इसके ऊपर कुछ रैपिंग है, बबल रैपिंग। इसको मैं हटा लेता हूँ इस पर से। ये निकाला, ये फेंका साइड में। तो यार ये देखो, ब्लूटूथ हेडसेट दिख रहा है आपको, दिख रहा होगा। ये देखो यार, इसको मैं ना खोलता हूँ अभी। तो यार ये देखो जरा इसकी क्वालिटी। अंदर देखो कुछ भी नहीं दिया है अंदर, मतलब कुछ पन्नी वन्नी रैप वैप कुछ भी दिया नहीं है। तो मैं इसको निकालता हूँ बाहर। ये देखो सिंपल सा बाहर आ गया, कुछ भी था नहीं बॉक्स के अंदर। और क्या, ब्लूटूथ स्टेरियो हेडसेट ये देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर। और हाईलाइट्स तो कुछ दी नहीं है यहाँ पर। तो यार यहाँ पर दो तीन बातें देखने को मिलती है, स्टेरियो साउंड क्वालिटी विद स्ट्रॉन्ग। और यहाँ पर सेकेंड पॉइंट देखने को मिलता है एंटी इंटरफेस एबिलिटी। अबे भाई ये क्या बात हुई भाई। ये देखो, ये एयरफोन्स टाक दिख रहा है आपको। ये देखो हाथ में दिख रहा है आपको, दिख रहा है। और अगर मैं आपसे बात करूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी की और साउंड क्वालिटी की, तो गाइस यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा इसकी बिल्ड क्वालिटी में आपको ये कैप्स जो है रबर के देखने को मिलेंगे। साथ ही इसकी बॉडी जो है प्लास्टिक की बनी हुई है। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं मैग्नेट्स, जिसके जरिए आप इन दोनों को जो है एक साथ कंबाइन कर सकते हो। इसके साथ में इसकी केबल एंड गाइस वो थोड़ी सी फ्लेक्सिबल है और ठीक ठाक क्वालिटी की लग रही है। साथ में इसका ब्रैकेट जो है यहाँ पर दिया हुआ है बीच में। और इसको एक बीच में अगर आप प्रेस करके रखते हो तो ये ऑन हो जाता है, साथ ही में आपके डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाएगा। ओके। और ये इसके अंदर की लगी हुई जो बैटरी है ना गाइस, वो आपको इंडिकेट करते हैं कि आपके डिवाइस के अंदर जब ये कनेक्ट होता है ब्लूटूथ से कि कितना परसेंटेज जो है इसके अंदर बैटरी है। साथ ही में अगर मैं बताऊँ आपको साउंड क्वालिटी की इसकी, तो यहाँ पर जो है आपको साउंड क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती है यार गाइस। बट यहाँ पर बेस जो है एकदम ही बहुत कम है, बहुत ही लो बोलूँगा मैं इसको। बेस है ना एकदम ही कम सुनाई देता है इसके अंदर। बाकी क्वालिटी है ऑन एन एवरेज है। साथ ही में गाइस आपको यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप इस डिवाइस को चार्जिंग कर पाओगे। तो यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है, जिससे आप इसको चार्ज कर पाओगे। और साथ ही में इसके अंदर एक इनबिल्ट माइक्रोफोन है, जिससे कि आप कॉल रिसीव कर पाओगे। ओके गाइज, अगर मैं बात करूँ यार इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहिए या नहीं, तो मेरे हिसाब से तो ऑन एन एवरेज है यार गाइज। अगर आप देखते हो ऑफलाइन मार्केट के हिसाब से, तो आपको देखने को मिल जाते हैं वायर्ड एयरफोन्स, जिनकी क्वालिटी इससे बेटर हो सकती है। बट आपको ब्लूटूथ एयरफोन्स चाहिए इतने लो प्राइस में, तो आप इन्हें परचेज कर सकते हो। बट आपको यहाँ पर बेस्ट देखने को नहीं मिलता, ठीक है गाइज। और मेरे हिसाब से तो एवरेज प्रोडक्ट ही रहेगा। अगर आप चेकआउट करना चाहते हो तो आप देख सकते हो पेटीएम पर। और साथ में यार आपको बता दूं कि आप इसे कैंसिल नहीं कर पाओगे, है ना। आपको है ना यहाँ पर आपको रिटर्न पॉलिसी अलाउ ही नहीं मिलती अगर आप इसे पेटीएम से ऑर्डर करते हो। साथ ही में आपको कैंसिलेशन का जो है ऑप्शन दिया ही नहीं जाता, ठीक है। इन बातों को ध्यान में रखना। और साथ ही में सीओडी भी नहीं मिलेगी आपको, ऑनलाइन ही पे करना पड़ेगा, ठीक है गाइस। तो चलो यार, आज की ये फर्स्ट अनबॉक्सिंग यहीं पर कंप्लीट होती है। तो अगर गाइस आप पहली बार आए हो चैनल पर, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो। साथ ही में ना शेयर करना मत भूलना अपनी इस वीडियो को, और अपने भाई को इसी तरह से